औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह पाक के बबरकत नाम के साथ शुरू, जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। मालिक कुल जहान है, अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं है, वाहदहू ला शरीक है। करोड़ों दरूद सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। आप हमारे आखिरी नबी हैं, आप खातमुल नबीन हैं, आपके बाद कोई नबी नहीं आएगा, आप वजह खलीक कायनात हैं। ये ईमान हर मुसलमान का है। मैं हूं हकीम ख्वाजा मोहम्मद नईम मुस्लिम दवाखाना बुलवाल की तरफ से आप तमाम दोस्तों की खिदमत में हाजिर हूं, एक नए नुस्खे के साथ और एक नए टॉपिक के साथ। आप तमाम दोस्तों के दरमियान मुलाकात हो रही है अपने प्लेटफार्म के ऊपर। हमारा जो आज का नुस्खा है, ये सारा साल चलने वाला नुस्खा है और इसका नाम जो है वो अक्सीर सुर्ख रखा गया है। ये जो दवा है, नज़ला जुकाम, बुखार, सर दर्द, जिस्म का दर्द, खांसी, इसके ऊपर काम करता है और बेहतरीन किस्म का ये काम करता है। ये नुस्खा अल्हम्दुलिल्लाह, इसके जो अज्जा हैं 100% हर्बल हैं। किसी किस्म का कोई इसमें ऐसा जुज़ शामिल नहीं है जो किसी भी दूसरी मेडिसिन से तल्लक रखता हो, एलोपैथिक या इस तरह की किसी दवा से इसका कोई तल्लक नहीं है। ये प्योर हर्बल फार्मूला है और ये जो नुस्खा है, आपको वाज़े कर दूं कि सिर्फ अतिब्बा कराम के लिए है। जो दोस्त तिब से वाबस्ता नहीं है लेकिन उनको यह मर्ज है, तो ये दवा जो है वो अपने किसी भी करीबी मुआलिज से बनवा सकते हैं या हमसे मंगवा सकते हैं। ये नुस्खा अक्सीर सुर्ख, जैसा कि आपको बताया है कि सर दर्द के ऊपर काम करता है, चाहे सर दर्द जुकाम की वजह से हो, नज़ले की वजह से हो, खांसी की वजह से हो, बुखार की वजह से, उसके ऊपर भी काम करता है और दीगर जो अमराज आपको बताए हैं उसके ऊपर भी बेहतरीन काम करता है। इस नुस्खे के अंदर जो अज्जा शामिल है उनकी तरफ जाने से पहले मैं आप तमाम दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि जो दोस्त मेरे चैनल के ऊपर नए हैं और जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, वो खुद भी चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अपने दोस्तों को भी चैनल के ऊपर इन्वाइट करें ताकि मोहब्बतों का ये सिलसिला चलता रहे। याद रहे, यूट्यूब के ऊपर हमारे इस वक्त 3 चैनल अब दोस्तों की खिदमत कर रहे हैं, जिनमें मुस्लिम दवाखाना बुलवाल, कमाल हिकमत चैनल और अनमोल तिब्बी नुस्खे शामिल है। इन चैनलों के लिंक्स जो हैं वो मेरे बायो में मौजूद हैं। आप वहां से चैनल का लिंक जो है ले सकते हैं और चैनल के ऊपर तशरीफ ला सकते हैं। आपसे गुजारिश है कि आप तीनों चैनलों को विजिट करें, तीनों चैनलों का विजिट करें। चैनल पसंद आने की सूरत में चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को सी फर्स्ट पे कर दें ताकि हमारे आने वाली तमाम वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। अपने नुस्खे की तरफ आते हैं तो उस नुस्खे के अंदर जो अज्जा शामिल हैं उनमें तुख्म दतूरा है, 10 ग्राम आपने लेने हैं। उसके बाद इसमें 7 अजवाइन है 5 ग्राम। उसके बाद फिलफिलसा है 20 ग्राम, गुले इरमनी है इसमें 20 ग्राम और नशादर ठिकरी है इसमें 20 ग्राम। ये जो तमाम अद्वियात है इनका आपने सफूक बना लेना है और सफूक बनाने के बाद काली मिर्च के दाने बराबर आपने इसकी गोलियां बना लेनी है या इतनी मिकदार में आपने कैप्सूल भर लेना है। कैप्सूल के अंदर यह दवा भर लेनी है। मैं एक बार फिर आपको वाज़ह कर दूं कि यह दवा जो है, यह नुस्खा जो है सिर्फ और सिर्फ अतिब्बा कराम के लिए है। जो शोबा तिब से वाबस्ता नहीं है या तिब का इल्म नहीं रखता, आम बंदा इस नुस्खे को ना बनाए, अपने करीबी मुआलिज से बनवा ले अगर उनको ये अमराज जो बताए गए हैं इनमें से कोई मसला है। तो ये जो दवा है सुबह शाम के हिसाब से आपने इस्तेमाल करवानी है मरीज को, एक एक गोली की शक्ल में या कैप्सूल की शक्ल में। और ये दवा जो है आप दूध पत्ती के साथ दे सकते हैं, दूध के साथ दे सकते हैं या चाय के साथ दे सकते हैं। ये जो दवा है 2 टाइम इस्तेमाल करनी है, सुबह शाम। मर्ज की शिद्दत में आप इस दवा को 3 टाइम भी दे सकते हैं, लेकिन वो मुआलिज की अपनी सवाबदीद पे है। ये जो मिकदार आपको बताई गई है इससे आपने तजावुज नहीं करना। ये याद रखिएगा कि जो मिकदार आपको बताई गई है उससे आपने तजावुज नहीं करना। तो ये एक बेहतरीन किस्म का ऑथेंटिक नुस्खा है, पेटेंट नुस्खा है, मुजरब तरीन नुस्खों में इस नुस्खे का शुमार होता है।
آپ اس نسخے کو بنائیں، استعمال کریں اور اپنے فیڈ بیک سے ہمیں لازمی آگاہ کریں۔ آپ کے فیڈ بیک ہماری رہنمائی کرتے ہیں، ہمیں مزید آگے بڑھنے کا حوصلہ دیتے ہیں۔ ایک بار پھر آپ تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ جو دوست میرے چینل کے اوپر نئے ہیں اور جنہوں نے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا وہ خود بھی چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اپنے دوستوں کو بھی چینل کے اوپر انوائٹ کریں تاکہ ہفتوں کا یہ سلسلہ چلتا رہے۔ حاضر ہوں گے انشاءاللہ تعالی اسی طرح کے مفید و مجرب ویڈیو کے ساتھ۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔